जी आज हमारे पास ऑडी गाड़ी आई है और इसके अंदर मसला गाड़ी मिसफायर कर रही है। अभी हम इसके प्लग खोलते हैं, प्लग में इशू है और या कोयल में इशू, हम चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। कंप्यूटर लगाने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, कोड भी नहीं आ रहा और चेक इंजन की लाइट भी नहीं आ रही। हम इसके प्लग खोलते हैं, प्लग खोल के चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है गाड़ी में। ये एक्सीलेटर को हाँ जी।